रहीम या का नाम दो या का नस्ताइन। बारिश भी हो रही है और ऊपर से धूप भी है। काफ़ी अमेजिंग मौसम है। ये हमारे गांव का जो है खड़ है और किसी ने यहाँ से बजरी निकाला हुआ है। वाह, काफ़ी ठंड भी है। वाह, असर का टाइम है। यहाँ पर भी किसी ने झोंपड़े जो है बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। काफ़ी अमेजिंग है। ये हमारे गांव का सड़क है। तो अच्छा लग रहा है। काफ़ी ठंडी मौसम है। मेरी ज़्यादा पहना हुआ है लेकिन फिर भी मुझे ठंड महसूस हो रही है। हाँ, ये किसी ने जो है आग लगाने के लिए ख़रीदी हुई है। बारिश हो गई, गंदम काफ़ी बड़ी हो चुकी है। हाँ, ये किसी ने खेत को सुरक्षित बनाने के लिए ये देसी जुगाड़ लगाया है। आप देख सकते हैं काफ़ी घना है। ये हमारे घर का मेन रास्ता। ये जगह हमने बनाया हुआ है। ये जो है हम अब मुर्गियाँ लेने वाली है, तो इसके लिए हमने ये छोटा सा घर तामीर किया ताकि जब बारिश वगैरह हो तो उसमें वो हम बैठ जाए। और ये हमारी गायें है, 3 है। असर का वक्त था। अभी तक मौसम काफ़ी जो है ख़राब था, लेकिन अब मौसम क्लियर हो गया। तो मैं यहाँ पर निकला और कुछ संतरे अपने साथ जो है वो ले लिया। और जब सूरज का धूप और ये संतरे आपके साथ और नमक के साथ उसको मिला ले और खा ले तो उसका एक अलग मज़ा होता है।